आज आपको एक होम रेमेडी बताने वाली हूँ जिसको सर्दी और खांसी में आप यूज़ कर सकते हैं। ये मैंने 1 इंच अदरक ली हूँ जिसको मैंने कद्दूकस कर ली हूँ, ग्रेट कर ली हूँ। 3 टेबलस्पून हनी, एक चुटकी हल्दी, हाफ़ टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर और थोड़ा सा जायफल डाल के मैंने ये होम रेमेडी बनाई हूँ सर्दी खांसी के लिए। अगर आपके छोटे बच्चों को भी है तो आप दिन में 4-5 बार उसको थोड़ा थोड़ा करके खिला सकते हैं। बड़े बड़े लोगों को भी अगर खांसी है तो आप ये दे सकते हैं, इससे खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। अगर आपको मेरी ये होम रेमेडी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।